أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، الهداة المهديين، المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. صدق الله العلي العظيم. یہ بات میں نے آپ حضرات کے سامنے مقرر عرض کی کہ سورہ مبارکہ عنکبوت کا مضمون زیادہ تر جس محوری موضوع کے گرد گردش کر رہا ہے وہ ہے امتحان، آزمائش، ابتلا. اور اس ضمن میں اب تک تقریباً سورہ مبارکہ عنکبوت کی کل 70 آیتوں میں سے اب تک صرف 5 یا 6 آیتوں پہ گفتگو ہو چکی ہو سکی ہے، وہ بھی جس طرح بالاستيعاب گفتگو ہونی چاہیے نہیں ہو پائی. لیکن آج جس آیت تک گفتگو پہنچ رہی ہے وہ آیت کریمہ 8th آیت ہے. ارشاد الہی ہے: ووصینا الانسان بوالدیہ حسنا. ہم نے وصیت کی ہے، ہم نے تاکید کی ہے، ہم نے حکم دیا ہے انسان کو کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرے، حسن سلوک کرے، احسان کرے. یہاں پر ایک ایک لفظ پر اگر بحث کی جائے تو ظاہر ہے کہ کئی کئی دن صرف ہو جائیں گے. پہلا ہی کلمہ وصینا، ہم نے وصیت کی. وصیت کے معنی عربی میں کتنے ہیں؟ قرآن مجید میں کتنے معنی میں لفظ وصیت آیا ہے؟ فقہ میں وصیت کے معنی کیا ہیں؟ فقہی تعریف وصیت کی کیا ہے؟ ہمارے ذہنوں میں یہ ہے کہ کوئی مرنے والا وصیت کرتا ہے کسی مال سے متعلق یا کسی امر سے متعلق. اللہ سبحانہ وتعالی حی و قیوم ہے، وہ اپنے لیے جب لفظ استعمال کرتا ہے کہ ہم وصیت کرتے ہیں تو اس کے معنی وہ فقہی اور قانونی تصور وصیت یا تعریف وصیت نہیں ہے، بلکہ یہاں پر وصیت کے معنی ہے تاکید سے کوئی بات کہنا. جب اللہ کوئی بات تاکید سے کہے، اللہ کوئی بات بغیر تاکید کہہ دے تب بھی اہم ہے، اور اللہ جب کوئی بات تاکید سے کہے تو کتنی اہم ہوگی. اس لیے جہاں جہاں بھی قرآن مجید میں لفظ وصیت آیا ہے اللہ سے، جہاں استناد ہے اس فعل کا کہ اللہ وصیت کرتا ہے، وہ مقامات بہت اہمیت کے حامل ہیں. ان میں سے ایک یہ ووصینا الانسان، ہم نے انسان کو وصیت کی، انسان کو تاکید کی. کیا تاکید کی؟ بوالدیہ احسانا، کہ وہ اپنے بوالدیہ حسنا، دوسری آیت میں احسانا کا لفظ بھی ہے، حسنا کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئے، احسان کرے. دوسرا لفظ
जो बहुत काबिल गौर है यहाँ पर वो एहसान का लफ्ज़ है। हमारे यहाँ उर्फन एहसान के मानी ये होते हैं कि आप किसी के साथ ऐसा हुस्न सुलूक करें जिससे आपका एहसान उस पर हो जाए, आपकी मिन्नत उस पर हो जाए, मिन्नत गुजारी। कोई शख्स किसी चीज़ का मुस्तहिक नहीं है और आप उसको वो अता कर रहे हैं, ये है एहसान। उर्फन ये समझा जाता है, आप किसी से कर्ज़ मांगें, कर्ज़ देना उस पे वाजिब नहीं है, अब अगर वो आपको कर्ज़ दे देता है तो ये गोया उसका एक एहसान है आपके साथ। मैं किसी अमर का मोहताज हूँ, मैं ख़ुद नहीं कर सकता और किसी और पे भी वो अमर वाजिब नहीं है, वो शख्स मेरे लिए वो अमर अंजाम दे दे, ये उसका एहसान है मेरे ऊपर। तो एहसान का उर्फन जो तसव्वुर है वो ये है कि आप किसी के साथ हुस्न सुलूक करें। लेकिन वालिदैन के साथ लफ्ज़ एहसान का इस्तेमाल ये गौर तलब है। गौर तलब है या नहीं? मगर मुमकिन है कि कोई बेटा अपने बाप के साथ हुस्न सुलूक करे और फिर एहसान जताए कि मैंने आपके साथ ये किया है। मगर मुमकिन है कि कोई बेटा या बेटी माँ के साथ हुस्न सुलूक करे और एहसान जताए कि मैंने ये किया है आपके साथ। मौका ही नहीं, महल ही नहीं है, मौजू ही नहीं। इसके मानी है कि लफ्ज़ एहसान के मानी वो जो उर्फन है वो उस लफ्ज़ के सिर्फ़ एक मानी है, असल मानी एहसान के वो ये है कि किसी के साथ नेकी करना अम्र इलाही के तहत, अल्लाह सुबहानहु व तआला की मर्ज़ी और मशीयत के मुताबिक किसी के साथ हुस्न सुलूक से पेश आना, यह है एहसान। इसमें आपका एहसान किसी पर नहीं होता। या लुगवी एतबार से जो मानी है लफ्ज़ एहसान के वो एक किसी भी अम्र को बेहतर तौर पर अंजाम देना एहसान है। वाज़े किसी भी काम को बेहतरीन तरीक़े से अंजाम देना एहसान है। अब अगर लुगवी मानी, उर्फी मानी, शरई मानी, मुरादी मानी, जितने मानी मुमकिन हैं इन सब को जमा करके आप कोई मफहूम कायम करें तो वो ये है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला ये हुक्म दे रहा है, ये वसीयत कर रहा है, ये ताकीद कर रहा है कि देखो अपने माँ बाप का ख्याल रखो उस बेहतरीन अंदाज से कि जिससे बेहतर कोई और अंदाज मुमकिन ना हो। एहसान के मानी है, ये नहीं कि आप एहसान जता रहे हैं, आप उन पर एहसान कर रहे हैं, उर्फी माना जो हमारे यहाँ समाजी तौर पर राइज है, ये नहीं। माँ बाप का इस तरह ख्याल रखो, ऐसी देख रेख उनकी करो, उनकी सेहत, उनकी ग़िज़ा, उनकी ज़रूरियात इस तरह पूरी करो कि जो पूरा करने का हक़ अदा हो जाए, यह एहसान बेहतरीन अंदाज से। यानी कि बेटा लायक है, बेटा माँ बाप का खर्च दे सकता है लेकिन आधा देता है आधा नहीं देता ताकि माँ बाप कहीं और भी जाकर दस्ते सवाल दराज करें। इसके मानी है कि हुक्म खुदा पर अमल नहीं हुआ। बेटा बाप माँ की ज़रूरत दो रोटियों की है, बाप बेटा कहता है मैं एक रोटी दूंगा, एक का आप और अपने तौर पे इंतज़ाम कर लीजिए, ये हुक्म खुदा पर अमल नहीं हुआ। माँ बाप की जितनी ज़रूरतें हैं, लिबास, ग़िज़ा, दवा, जो कुछ भी उनकी ज़रूरत है, आप सोचिए कि आप जब दुनिया में तशरीफ़ लाए हैं तो अगर माँ बाप हर तरह से आपका लिहाज ख्याल न करते तो आपका क्या हश्र होता। अब आपको उनका उसी तरीके से हर तरह से ख्याल रखना है और इस तरह से ख्याल रखना है कि जो बेहतरीन अंदाज हो। वो बेहतरीन अंदाज क्या है? वो बेहतरीन अंदाज ये है कि माँ बाप को ये एहसास न होने दो कि तुम उन पर तुम्हारे लिए उनका वजूद गरां हो गया है। जो है एक ये है कि सब कुछ कर रहे हैं फिर भी कुछ ऐसा जुमला कह देते हैं, कुछ ऐसी बात कह देते हैं या कुछ ऐसा अंदाज इख्तियार कर लेते हैं कि जिससे माँ बाप को ये एहसास हो जाए कि भाई बेटे पर ज़रा बोझ पड़ रहा है।
बस है उनके सामने ये कह देना कि भाई हमारी आमदनी, बाबा हमारी आमदनी बहुत कम है, हम इतना बोझ उठा नहीं सकते, मगर बहरहाल अब अल्लाह का हुक्म है और बहरहाल आप हमारे बाप हैं और बहरहाल हमसे जो कुछ हो रहा है हम कर रहे हैं। ये अंदाज़ आपकी तमाम नेकियों को मिलिया मेट कर देता है, धो देता है, ख़त्म। लफ्ज़ एहसान जो इस्तेमाल हुआ है यहाँ, वो उस माना में इस्तेमाल ही नहीं हुआ, एहसान इस माना में इस्तेमाल हुआ है कि बेहतरीन अंदाज से माँ बाप की खबरगीरी करूँ, उन्हें एहसास ना होने पाए। तवज्जो है। अब मैंने ज़िमनन अर्ज़ किया था पहले ही दूसरे दर्स में कि जो इम्तिहानात इंसान के लिए बिलउमूम हैं, उनमें से एक बड़ा इम्तिहान औलाद और वालदेन का रिश्ता है। अब मैं सरी तौर पर तेज़ी से चंद आयतें मुख्तलिफ मकामात से पढ़ता हूँ आपके साथ। सूरह मुबारक अनकबूत की यह आयत है जो मैंने पढ़ी आपके सामने, वो वसैन अल इंसान बे वालदई है हुस्ना, हमने इंसान को ताकीद की कि वो अपने वालदेन के साथ नेकी से पेश आए। सूरह मुबारक बनी इसराइल, जिसका दूसरा नाम है सूरह इसरा, सूरह इसरा की आयत है, दो आयतें मुत्तसिल इसी मौजू पर हैं माँ बाप से मुतल्लिक। वक़वा रब्बु का अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याह वबिल वालिदैन एहसाना। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाह ने यह फैसला किया है, अल्लाह ने यह हुक्म दिया है कि तुम किसी की इबादत नहीं करोगे सिवाय अल्लाह की इबादत के। वक़वा रब्बु का, तुम्हारे परवरदिगार ने, तुम्हारे रब ने ये फैसला किया है कि तुम किसी की इबादत नहीं करोगे, अल्ला ताबुदु इल्ला इय्याह, किसी की इबादत नहीं करोगे सिवाय परवरदिगार के। वबिल वालिदैन एहसाना, और अपने वालिदैन के साथ एहसान करोगे। यानी एक ही फ़िक्रे में अपनी इताअत और बंदगी का हुक्म है और वालिदैन के साथ एहसान का हुक्म। अंदाज देखिए और फरमा रहे हैं आप, अब उसके बाद तफसील भी है थोड़ी सी। इम्मा यबलुगन्न इंदकल किबर अहदुहुमा औकिलाहुमा फला तकुल्लहुमा उफ्फिन। ये तुम्हारे पास रहेंगे, बड़े हो जाएंगे, बूढ़े हो जाएंगे, उम्र बढ़ेगी। अब इसमें बहुत सी चीज़ें पोशीदा हैं इस इबारत में। इससे पहले मैंने अर्ज़ किया था कि बुढ़ापे के साथ बहुत सी बातें पैदा हो जाती हैं, बीमारी पैदा हो जाती है, अख़लाक़ी बीमारी पैदा हो जाती है, भूल पैदा हो जाती है, नफ्सियाती बीमारियाँ पैदा हो जाती हैं, माँ बाप बहुत सी चीज़ें भूलने लगते हैं। मैंने मिसाल दी थी कि मसलन आपने खाना खिलाया और भूल जाएंगे कि खाना खिलाया, दवा दी भूल जाएंगे दवा दी, फिर किसी और से कहेंगे कि दवा मिली नहीं हमें, आपको गुस्सा आएगा कि अभी तो दवा दी है हमने, अभी ये कह रहे हैं दवा नहीं मिली। ये सब बातें होंगी, इससे बढ़कर होंगी, बुढ़ापे के साथ ये सब कुछ होगा, चाहे उनमें से एक या दोनों, चाहे बाप का ये हाल हो या माँ का हो या दोनों का हो जाए। फला तकुल्लहुमा उफ्फिन, तो तुम उनमें से किसी एक के लिए भी उफ़ भी ना कहना। लफ्ज़ उफ़ तो बेख्तियार निकल जाता है ना, बे इरादा निकल जाता है। ये कुरान पढ़ रहा हूँ आपके सामने। वला तकुल्लहुमा उफ़्फ़िन, उफ़ ना कहना। वला तनहरहुमा, और उन्हें झिड़कना नहीं, गुस्से में झिड़कना नहीं। वकुल्लहुमा कौलन करीमा, और उनसे जो भी बात कहना वो अच्छी बात कहना, बाकरामत हर्फ ज़बान से अदा करना, शरीफाना गुफ्तगू करना, आबरूमंदाना गुफ्तगू करना, जिसमें तुम्हारी सआदतमंदी और उनकी बुजुर्गवारी का लिहाज रखा गया हो, ऐसी बात कहना। तवज्जो है। यानी एक के बाद एक ताकीदी जुमले हैं कुरान के, एक बात कह देना काफ़ी था ना, उफ ना कहना, झिड़कना नहीं, जो भी कहना ऐसी बात कहना जिसमें करामत इंसानी महफूज रहे, जिसमें उनकी बुजुर्गवारी महफूज रहे, तुम्हारी बुजुर्गवारी महफूज रहे। कौलन करीमा, कौले करीम के मानी क्या है, जिसमें करामत बशरी महफूज रहे,
انسان کی بزرگواری محفوظ رہے، یہ قرآن ہے، ٹھیک ہے؟ یہ ایک مقام. وقف، ابھی بات ختم نہیں ہوئی کہ زبان سے اچھی بات کہہ دی. آپ کا جو، آپ کی جو باڈی لینگویج جسے آپ کہتے ہیں جدید اصطلاح، وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، اور ان کے سامنے اپنے دونوں شانوں کو اس طرح جھکا کے رکھنا جیسے غلام آقا کے سامنے جھکا کے رکھتا ہے، رحمت کے ساتھ، ترحم کے ساتھ. اللہ وَقُلْ، اب یہ بھی کافی نہیں ہے، زبان سے اچھی بات کہو، جو تمہارا انداز ہو، آنکھوں کا انداز، چہرے کا انداز، جسم کا انداز ہیں، وہ عاجزانہ ہو، اور اس کے بعد پھر خدا سے مزید دعا کرو. وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، اور پھر یہ کہو کہ پروردگار ان پر اس طرح رحمت نازل فرما جس طرح انہوں نے ہم پر بچپن میں رحم فرمایا. یعنی تم خود یہ کرو اور پھر خدا سے دعا بھی طلب کرو. توجہ ہے، یہ ماں باپ کا حق. یہ ایک مقام ہے سورہ مبارک اسراء. ماں باپ اور اولاد کے رشتوں میں بہت سی الجھنیں آتی ہیں، بہت سے موڑ آتے ہیں، اور یہ ہم لوگوں کا جو سینہ ہے یہ تو نہ جانے کتنے اسرار کا خزینہ اور دفینہ ہے. ہر شخص اپنا گلہ لے کے آتا ہے، کوئی بیٹا باپ کی شکایت لے کے آتا ہے، باپ بیٹے کی شکایت لے کے آتا ہے، بیوی شوہر کی شکایت لے کے آتا ہے، لے کے آتی ہے، شوہر بیوی کی شکایت لے کے آتا ہے، سب شکایتیں اپنی اپنی لے کے آتے ہیں، اور یہ سب یہاں پر سینے میں دفن ہوتے چلے جاتے ہیں. تو اس لیے ہمیں اندازہ ہے کہ رشتوں میں الجھنیں کتنی آتی ہیں. اس لیے ایک مقام خاص طور پر آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں، سورہ مبارکہ منافقون. اس میں بھی ماں باپ اور اولاد کا مسئلہ سامنے آیا ہے ایک خاص رخ سے. یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون. اے لوگو، اے ایمان لانے والو، تمہیں تمہاری اولاد اور تمہارا مال اللہ کے ذکر سے ہٹا نہ دے. اب یہ بالکل دوسرا رخ ہے ان رشتوں کا. ماں باپ از راہ شفقت، از راہ محبت، اولاد کی محبت میں کہاں تک چلے جاتے ہیں؟ ماں باپ کن کن مسائل پر کمپرومائز کر لیتے ہیں؟ اس سے بھی آگے ایک آیت پڑھ دوں تیزی کے ساتھ، وقت گزر رہا ہے. اسی کے بعد سورہ ہے سورہ تغابن. سورہ تغابن کی یہ آیت سن لیجئے، اور بہت سے گھروں میں جو فتنے برپا ہیں ان پر آپ کو کم سے کم دل کو تسلی ہو جائے گی. عجیب و غریب مقام ہے. یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم و اولادکم عدوا لکم. یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم و اولادکم عدوا لکم فاحذروہم و ان تعفوا و تصفحوا و تغفروا فان اللہ غفور رحیم. انما اموالکم و اولادکم فتنہ واللہ عندہ اجر عظیم. یہ دو آیتیں، یہ مستقل بحث طلب ہیں. ارشاد الہی ہے کہ اے ایمان لانے والو، بے شک بالتحقیق تمہاری بیویوں میں سے اور تمہاری اولاد میں سے تمہارے دشمن بھی ہوتے ہیں. بیوی دشمن ہوتی، اولاد دشمن بھی ہو جاتی. تو تم ان سے بچو، حذر کرو. اور اگر عفو سے کام لو، درگزر سے کام لو، اور بخش دو، ان کی خطاؤں پر پردہ پوشی کر دو، تو یہ سمجھو کہ اللہ بھی
गुनाहों को पर बहुत पर्दापोशी करने वाला है, अल्लाह भी बहुत मग़फ़िरत करने वाला है, अल्लाह भी गफूर है और रहीम है। बैनल कलिमात, बैनल अल्फाज, बैनल सुतूर, जो मतालिब और मानी हैं वो बहुत गौर तलब हैं दोनों सतह पर, अकली सतह पर भी और कल्बी सतह पर भी, दोनों सतह पे गौर तलब हैं। यानी गोया अल्लाह ये चाहता है कि उसकी सिफत गफ्फारी और उसकी सिफत रहमत आपसे ज़ाहिर हो, और पहले मरहले में बीवी और बच्चों के हक़ में ज़ाहिर हो। बच्चों की ख़ता देखी, चश्म पोशी कर ली, बीवी की ख़ता देखी, चश्म पोशी कर ली, ये सोच कर कि हम इनकी चश्म पोशी कर रहे हैं, इनकी ख़ताओं पर बिल्कुल आँख बंद कर रहे हैं, खुदा हमारे गुनाहों से चश्म पोशी फरमाए। ये प्रैक्टिस, ये रियाजत, ये तजर्बा, ये मेहनत, ये इब्तिला, ये आजमाइश, इससे गुजरिए, घर से गुजरना शुरू कीजिए, ये सैर व सलूक घर से शुरू कीजिए, ये अखलाकी रियाजत घर से शुरू कीजिए। हर घर इम्तिहान गाह है, हर घर में आपको इस इन मराहिल से गुजरना है। उसके बाद एक कुल्ली बात कह दी कुरान मजीद ने कि इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना वल्लाहु इंदहु अजरुन अज़ीम। तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद तो खुद फितना है, यानी इम्तिहान है, आजमाइश है, और वल्लाहु इंदहु अजरुन अज़ीम, अल्लाह के पास ही अजर अज़ीम है। एक आयत और है सूरह मुबारक कहफ में गालिबन, जहाँ तक मुझे याद, जहाँ कहा गया है कि तुम्हारी औलाद और तुम्हारा माल, अल मालो वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया, माल और धन दौलत, ये बच्चे और सरमाया, माल और औलाद, ये हयातिद दुनिया की ज़ीनत हैं, और अल्लाह के नज़दीक जो बाकी रहने वाली चीज़ें हैं वो सिर्फ़ बाकियात सालिहात हैं। वल बाकियात सालिहात इंद रब्बिका खैरुन इंद रब्बिका सवाबन व खैरुन अमला। ये आयत सूरह मुबारक कहफ की है। इन तमाम आयतों को, चाहे सूरह मुबारक कहफ की आयत हो, सूरह मुबारक अहकाफ की आयत हो, सूरह मुबारक बनी इसराइल की आयत हो, सूरह मुबारक मुनाफिकून की आयत हो, सूरह मुबारक तगाबुन की आयत हो, या सूरह मुबारक अनकबूत की आयत हो, ये तमाम आयतें अगर जमा करके आप गौर फरमाएंगे तो देखेंगे कि माँ बाप और औलाद के रिश्ते पर कुरान मजीद ने बेहद रोशनी डाली है। लेकिन इन तमाम मसाइल को मरबूत रखा है मसले तौहीद के साथ। असल मसला ये है कि ये जो मैं अर्ज़ किया करता हूँ ना कि कुरान मजीद का मौजू ही तौहीद है, और ज़िंदगी के हर छोटे बड़े मसले को अल्लाह ने तौहीद से जोड़ रखा है, हर छोटा बड़ा। आप माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करें, क्यों? इसलिए कि अल्लाह का हुक्म है। अपने नफ्स पर काबू रखें, माँ बाप जब बूढ़े हो जाएंगे उनसे ऐसी बातें होंगी, ऐसी हरकतें सरजद होंगी कि गुस्सा आएगा, आप अपने नफ्स पर काबू रखें, उनके एहतराम में कमी आने न दें, अपनी करामत नफ्स में खलल आने न दें। माँ बाप के लिए कहा गया औलाद ख़ता करेगी दुश्मनी की हद तक आगे बढ़ जाएगी, बीवी ख़ता करेगी दुश्मन हो जाएगी, आप खुदा की खातिर उनसे दरगुजर करें। यहाँ भी खुदा का तौहीद का कदम दरमियान में, तवज्जो है, वाज़े है। याद रखिए कि माल को अपना माल समझना और औलाद को अपनी औलाद समझना, ये सबसे बड़ा शिर्क है, जिसमें अगर 100% नहीं तो 99% तो सब शरीक हैं। आप अपने माल को अपना माल समझते हैं और अपनी औलाद को अपनी औलाद समझते हैं,
मैं कह रहा हूँ ये शिर्क है, ये शिर्क है। माल को भी अल्लाह की अता और अमानत समझें, औलाद को भी अल्लाह की अमानत समझें, और अपने को समझें कि आपको मामूर किया गया है कि इस माल को इनकी तरबियत पर खर्च करना है, और आजर की उम्मीद इनसे नहीं बल्कि खुदा से रखना है। तब होगा तौहीद का हक अदा। आप औलाद पे खर्च करते हैं और औलाद से उम्मीद भी तो लगाए रखते हैं, ये बुढ़ापे में मेरे काम आएगी, औलाद बुढ़ापे में मेरे काम आएगी, नहीं, ये शिर्क है। वाजे है बात, ये शिर्क है। वो सूरह मुबारक है कहफ की जो आयत है, और ये जो सूरह मुबारक है तगाबुन की आयत है, इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद दोनों आजमाइशें हैं, दोनों फितना है। तो फितना है, आजमाइश है, तो उसके बाद जजा, अगर इस आजमाइश में, इस इम्तिहान में कामयाब हो गए तो जजा किससे मिलेगी? वल्लाहु इंदहू अजरुन अज़ीम, अल्लाह ही है जिसके पास अजर अज़ीम है। यानी आप जितनी भी मेहनत करें, रातों को जागें, दिनों में मेहनत करें, बच्चों की ग़िज़ा, लिबास, तालीम, तरबियत, आना जाना, भाई माँ बाप का दिल अटका रहता है औलाद में। स्कूल गए हैं, कॉलेज गए हैं, खैरियत से आएँ, सलामती से आएँ, मुसाफिरत में गए हैं, सलामती से आएँ, ये सब कुछ औलाद में फना है आप, मगर अजर की उम्मीद किससे है? अल्लाह सुबहानहु व तआला से। ज़रा भी अगर औलाद से उम्मीद लगाई तो समझिए शिर्क में मुबतला हो गए। औलाद से कोई उम्मीद नहीं कि ये बड़ा हो के हमारा ख्याल रखेगा, हमें रिस्क देगा, हमें अपनी तनख्वाह से पैसे देगा, कुछ करेगा, कुछ नहीं। क़ुर्बतन इलल्लाह, अल्लाह ने यह औलाद दी है, अल्लाह ने यह माल दिया है, ये माल इस औलाद पे सर्फ कर रहे हैं और अपना वक्त अजीज़ सर्फ कर रहे हैं, अपनी तवज्जो सर्फ कर रहे हैं, इसलिए कि अल्लाह ने हुक्म दिया है। और जब अल्लाह की मजदूरी कर रहे हैं तो मजदूरी मिलेगी किससे? अल्लाह से। ये बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे स्कूल में जब आप पढ़ाने जाते हैं या किसी हॉस्टल के केयर टेकर आपको बना दिया जाता है, वार्डन बना दिया जाता है, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, स्कूलों में, जो बोर्डिंग स्कूल होते हैं, जहाँ दारुल इकामा होता है, वहाँ किसी लायक उस्ताद को, जिसके अखलाकी हैसियत भी दुरुस्त हो, इल्मी हैसियत भी दुरुस्त हो, उसको बच्चों का सरपरस्त बना दिया जाता है। ये जो बच्चों का ख्याल रख रहे हैं, बच्चों को तालीम दे रहे हैं, तरबियत दे रहे हैं, वक्त से उठे कि नहीं, अब यहाँ इन मुल्कों में क्या होता है मुझे नहीं मालूम, इन मुल्कों में शायद बच्चे वार्डन का ख्याल रखते होंगे। हम जिस तालीम और तरबियत जहाँ हमने पाई, हमारे यहाँ यही था कि वार्डन जो है वो बच्चों का ख्याल रखते थे। जामिया मिल्लिया इस्लामिया के हॉस्टल में मैंने भी ज़िंदगी बसर की है, एक बरस या एक बरस से कुछ ज़्यादा, और वहाँ अल्लाह जज़ाए खैर अता फ़रमाए प्रोफ़ेसर खालिद महमूद साहब को, कि वो किस तरीके से तमाम बच्चों का ख्याल फरमाते थे, मैं देखता था उनका किरदार, सुबह नमाज के वक्त उठे या नहीं उठे बच्चे, खेल के लिए गए या नहीं गए, अपनी एक्सरसाइज़ के लिए गए या नहीं गए, क्लास में गए या नहीं गए, वक्त पे खाना खाया या नहीं खाया, हॉस्टल में वापस आ गए या नहीं आ गए, ये तमाम बातें वो ख्याल रखने लगे। तनख्वाह किससे लेते थे? उन्हें रिवार्ड या अवार्ड की उम्मीद किससे थी? बच्चों से नहीं, उस मैनेजमेंट से जिसने उनको वहाँ पर वार्डन रखा था। तवज्जो है, आप खुद अपने घर में इसी तरह ज़िंदगी बसर करें कि अल्लाह सुबहानहु व तआला ने आपको ऊपर ये फ़र्ज़ आयद किया है कि इस बीवी का, इस बच्चे का ख्याल रखें, और इनके साथ हुस्न माशरत के साथ जब पेश आएंगे तो आपको रिवार्ड और अवार्ड कहाँ से मिलेगा? अल्लाह सुबहानहु व तआला। अगर इस तरह आपने ज़िंदगी बसर की तो तौहीदी ज़िंदगी है, वरना मुशरिकाना ज़िंदगी है। किस कदर नाजुक है बात। कल जो मैंने बात अर्ज की थी कि तौहीद सिर्फ इसका नाम नहीं है कि जबान से रट लिया अल्लाह एक है, तुम अल्लाह के साथ एक हो जाओ, तौहीद ये है, ये तौहीद है कि अल्लाह के साथ एक हो जाओ। कैसे होंगे? किन किन मरहलों में? जिंदगी में, हमारी रोजमर्रा की घरेलू जिंदगी में, मुआशरती जिंदगी में तौहीद किस तरह रासिख होगी, तौहीद किस तरह नाफिज होगी, तौहीद के साथ जीना, तौहीद के साथ उठना, तौहीद के साथ बैठना, तौहीद के साथ सांस लेना,
तौहीद के साथ सोना, तौहीद के साथ जागना, ये कैसे मुमकिन होगा? एक मुवाहिद की जिंदगी कैसे नसीब होगी जब हम इस तरह प्रैक्टिस करें? औलाद पर भी नजर डालें तो ये समझ के कि अल्लाह की अमानत है, माल पे नजर डालें तो ये ना समझें कि हमने कद्दे यमीन से कमाया, ये हमारा माल है, अल्लाह सुबहान व तआला की आता है, अल्लाह ने मुकरर कर दिया इसे कहाँ कहाँ खर्च होना है, बीवी पे खर्च होना है, बच्चों पे खर्च होना है, इसमें से फ़ुकरा का हक अदा करना है, इसमें से अल्लाह का हक अदा करना है, इसमें से रसूल आले रसूल का हक अदा करना है, तमाम हुकूक अल्लाह ने आप जिसे समझते हैं आपका माल है अल्लाह ने उसमें मुकरर कर दिए हैं। तो ना माल आपका माल है, ना औलाद आपकी औलाद है, ना जान आपकी जान है, ये सब अल्लाह सुबहानहु व तआला की आता है, और उसके हुक्म, उसकी वसीयतें, उसकी ताकीदें, उसकी सिफारिशें, उसकी मर्जियाँ, उसके मुताबिक आपको अंजाम देना है, तब आप होंगे मुवहिद, तब तौहीद का सफ़र तय होगा। इसीलिए सूरह मुबारक बनी इसराइल में जहाँ माँ बाप का जिक्र था वहाँ वक़ा रब का अल्लाह तबदू अल्ला या हुआ बिलवालदैन एहसाना, अल्लाह ने यह फैसला किया है कि तुम किसी की बंदगी नहीं करोगे सिवाय उस रब के और माँ बाप के साथ हुस्न सलूक से पेश आओगे। यहाँ सूरह मुबारक अनकबूत में भी वसैनल इंसाना बेवालदै है हुस्ना व इन जाहदा कल तुशरे कबी माँ लई सलक इल्म फला तुतुमा। फौरन तौहीद का मसला यहाँ आ गया। पहले यहाँ माँ बाप का, वहाँ सूरह मुबारक बनी इसराइल में और सूरह मुबारक अनकबूत की इन दो आयतों में मकामात में फ़र्क क्या है? वहाँ पहले रब का और उसकी बंदगी का तस्करा है, बाद में माँ बाप का। यहाँ पहले माँ बाप का तस्करा है और बाद में मुत्तसिल अल्लाह सुबहानहु व तआला के साथ मुआमलात का, मामले इश्क तो, मामले शिर्क को तौहीद का। किस तरह? व इन जा वसैन इंसाना बेवालदे हुस्ना, हमने इंसान को वसीयत की, ताकीद की, हुक्म दिया कि वो माँ बाप के साथ बेहतरीन तरीक़े से पेश आए। और अगर माँ बाप तुम पर ये ज़ोर डालें कि तुम शिर्क इख्तियार करो तो ये काम ना करना, तौहीद को महफूज रखना, तौहीद को महफूज रखना, उनसे प्यार से कहना कि उसी अल्लाह के हुक्म से तो हम आपका ख्याल रख रहे हैं और आप चाहते हैं कि उसी अल्लाह की नाफरमानी करें। उसी ने तो कहा है कि हम आपकी इज्जत करें और आप कह रहे हैं कि हम उसकी नाफरमानी करें। गौर फरमाया आपने, व इन जाहदा लितुशरिक बी मा लैसा लक बिही इल्म। अब यहाँ एक एक फकरे में बहुत से मतालिब हैं, इस बहस को यहाँ समेटता हूँ। अब तक जो मैंने गुफ्तगू की ये थी तंजीली तफसीर, ये थी ज़ाहरी तफसीर। मैं गुजारिश कर चुका हूँ कि तावील से हम दस्तबरदार नहीं हो सकते। लाइएगा बेटा तफसीर। एक ये है जिसका मैं बार बार आपके सामने जिक्र करता हूँ, तफसीर मुबारक अल बुरहान। ये तफसीर अल बुरहान की 5 जिल्दें हैं, ये उसकी सिर्फ 1 जिल्द है। इसमें सूरह मुबारक अनकबूत के ज़िम्न में, इस आयत के ज़िम्न में बतौर ख़ास, मैं सिर्फ किताब की ज़्यारत ही करा सकता हूँ आप हजरात को और सफ़ा नंबर बता सकता हूँ। ये 4थी जिल्द है और सफ़ा नंबर 306 और 307 और 308 तक। ये 2.5-3 सफ़ों में इसी आयत करीमा की तावील बयान हुई है और अहम जो तावील बयान, ये आयत, ये हदीस मुझसे आप पहले भी सुन चुके हैं, लेकिन चूंकि एक दर्स का उनवान कायम है इसलिए मैं किताब वगैरह के साथ आप हजरात के सामने हाज़िर होता हूँ ताकि मानूस रहें आप। पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतौर ख़ास इस आयत से मुतालिक फरमाया कि यहाँ वालिदैन से मुराद कौन है मकाम तावील में? ये वालिदैन जो सबब विलादत हुए हैं ये नहीं हैं। यहाँ वालिदैन से मुराद फरमाया अना व अली अबावा हाज़िल उम्मा, मैं और अली इस उम्मत के बाप हैं।
محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور علی امیر المؤمنین امت مسلمہ کے باپ ہیں، امت قرآن کے باپ ہیں، امت لا الہ الا اللہ کے باپ ہیں. کون؟ دو، محمد اور علی. انا وعلی ابوا هذه الامه. تم یہ خیال کرو کہ جب یہ والدین جو تمہارے لیے سبب ولادت بنے ہیں ان کا اتنا لحاظ رکھنے کا حکم دیا گیا ہے قرآن میں، تو محمد کا کتنا لحاظ رکھنا چاہیے، علی کا کتنا لحاظ رکھنا چاہیے. یہ مضمون 2.5 صفحات میں اس تفسیر مبارک البرہان میں بہت تفصیل سے آیا ہے. اور میں اس کتاب کو لے کے کیوں آیا ہوں آج؟ اس لیے کہ بعض روایتیں ہوتی ہیں کہ ٹھیک ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مروی ہیں، حضور سے روایت ہے، ایک صحابی دو صحابی کسی نے روایت کیا. بعض یہ ہیں کہ وہی مضمون مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک پر بھی آیا. کبھی یہ کہ وہی مضمون امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان پر بھی آیا. یہ مقام شاہد یہ ہے میرے سامنے یہ کتاب کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، بی بی فاطمہ زہرہ سلام اللہ علیہا، مولا امیر المؤمنین علیہ السلام، امام حسن علیہ السلام، امام حسین علیہ السلام، امام زین العابدین علیہ السلام، امام محمد باقر علیہ السلام، امام جعفر صادق علیہ السلام، امام موسیٰ الکاظم علیہ السلام، امام علی رضا علیہ السلام، امام محمد تقی علیہ السلام، امام حسن علی نقی علیہ السلام، امام حسن عسکری علیہ السلام، 13 معصوموں میں سے ہر ایک سے مستقلاً یہی مضمون مروی ہے. توجہ ہے، یہی مضمون کہ اس امت کے والدین ابوا هذه الامه محمد اور علی. توجہ ہے، یہ مضمون ایسا نہیں ہے کوئی شاعرانہ مضمون نہیں ہے، یہ مضمون توجہ طلب ہے کہ اس مضمون کو معصومین علیہ الصلاۃ والسلام میں سے 14 معصومین میں سے 13 معصومین کی روایتیں آپ کے سامنے موجود ہیں. حق محمد مصطفیٰ، حق علی مرتضیٰ بہت بلند ہے. یہ امت علی و مصطفیٰ کو، مرتضیٰ و مصطفیٰ کو ناراض کر کے کبھی سرفراز نہیں ہو سکتی. اب یہ بات اختتام پر عرض کر دوں کہ ہمیشہ یوں نہیں سوچنا چاہیے کہ یہ جملہ دوسرے ہی کی طرف جا رہا ہے. ہم میں سے ہر ایک کو اپنا جائزہ لینا چاہیے کہ ہم کس قدر مطیع و فرما بردار مصطفیٰ و مرتضیٰ ہیں، ہم کس قدر ہیں. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو، امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کو تلاوت قرآن مجید سے عشق تھا، ہم کتنی تلاوت کرتے ہیں. نماز شب سے کس قدر مانوس تھے علی ابن ابی طالب، ہم کتنی نماز شب پڑھتے ہیں. علی ابن ابی طالب علیہ السلام میں کس قدر شجاعت تھی، ہم میں کتنی شجاعت ہے. اگر بزدلانہ زندگی بسر کر رہے ہیں تب بھی سمجھیے کہ علی والے نہیں ہیں. میں کچھ عرض کر رہا ہوں، وہ سخی تھے ہمارے اندر بخل پیدا ہو جائے، وہ عالم تھے ہم جہل میں گرفتار ہو جائیں. انہوں نے ہم سے جو چاہا ہے وہ سب بجا لانا ہم پر فرض ہے، واجب ہے، لازم ہے. ان کا مرتبہ ہمارے لیے وہی ہے، اس سے کہیں بلند ہے، بدرجہا بلند، جو ہمارے لیے ہمارے ماں باپ کا مرتبہ قرآن مجید نے بیان کیا ہے. لفظیں بدل کر اس صدی کے سب سے بڑے اس صدی کے، تو سہون میری زبان سے یہ جملہ نکل گیا، بعض علماء کی تعبیر میں عالم اسلام میں اور خاص طور سے مکتب اہل بیت میں پیدا ہونے والے فلسفیوں میں سب سے بڑا فلسفی ملا صدرہ ہے. ملا صدرہ نے ایک مقام پر لکھا ہے کہ اہل فلسفہ، اہل حکمت معلم اول اور معلم ثانی کی اصطلاحیں استعمال کرتے ہیں. معلم اول کہتے ہیں کس کو؟ ارسطو کو. اور معلم ثانی کہتے ہیں فارابی کو.
وہ کہتے ہیں کہ یہ فلسفے والوں کی اپنی بنائی ہوئی اصطلاح ہے، میں تو بس دو معلم کو جانتا ہوں، معلم اول مصطفیٰ ہیں، معلم ثانی علی مرتضیٰ ہیں. اس بشریت کے، اس عالم انسانیت کے معلم اول مصطفیٰ، معلم ثانی علی امیر المؤمنین، اور یہی دونوں ہستیاں ابوان کی حیثیت رکھتی ہیں، اور ہم پر ان کی اطاعت، ان کا احترام، ان کی راہ میں جان ساری فرض ہے. پروردگار ہمیں اور آپ کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ولایت مرتضیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا حق ادا کر سکیں، اور ان کے نور نظر کے مطیع و فرما بردار رہ سکیں جو اس وقت پردہ غیب میں ہیں، اور ان کے قدموں پہ اپنی جانیں نثار کر سکیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعلى آله وعلى آله.